दिस इज वन स्टॉप सोल्यूशन फॉर ऑल वन इन्फ्लेमेशन। स्टॉप सोल्यूशन। और इसकी एक ही सोल्यूशन है, बस सुबह सुबह उठो खाली पेट, तो क्या करें, 1 चम्मच धनिया का पाउडर, आधा चम्मच सोंठ का पाउडर 200 ml पानी में डालिए। इफ यू डोंट हैव एनी डायबिटीज एंड इफ यू वांट लिटिल स्वीटनर यू कैन पुट गुड़। अरे इतना टेस्टी है प्रियंका जी। और उठ के सुबह सुबह पियो, दोपहर में पी लो, रात को पी लो। ओ भाई साहब, आपकी जितनी भी पित्त है ना, इन्फ्लेमेशन गायब, जो रेडनेस हो रही हो, आंतों में जो जलन हो, एसिडिटी ठीक, म्यूकस जमा है वो ठीक, वायु है तो वो भी